ये अपना ही बच्चा है। ब्लो ड्राई करवाया था, सारों के देते हैं, कलिपना तो करवाएं। असं अपने बच्चे भी जो ना वो भी आदि हुए पे ने, हम खुद आदि हुए हैं। ये अभी गिले हैं, ये लाइव ट्राई करके इनको रिजल्ट तो खुद ही दसने के नाल खुद ही समझाना है। ओके, ठीक है, कल सुहाने के नाल शुरू हो जा। जो मेरा फेवरेट स्टाइल है वो ये है। और नंबर 2 पे स्टाइल मतलब लाइक इधर को भी बिल्कुल नेचुरल था। नंबर 3 पे आपने इधर को बना लेना। नंबर 4 वाला यहाँ से आप हॉलीवुड निकाल लेते हैं, जो हमारा फेवरेट है। स्कोर बता, मैट भी लगा दूँ, चल हल्की सी मैट लगा लेते हैं। आपने लगानी है इसको पूरे मेल्सीफाई की तरह। आपने ये भी बना लेना। अच्छा, ये अहमद बॉय हाँ जी, वापस हूँ वहाँ बहुत कट्टी हो गई। मैं अगला भी काम करता है।